Good morning, everyone. In the last lecture, we discussed about the moment of inertia. Now, in this lecture, we are going to see on which factor moment of inertia is dependent. To study this, we are going to see the rotational kinetic energy of rotating wheel. From this expression of rotational kinetic energy, you are ultimately going to know what is the rotational analog of mass. What is the rotational analog of mass in rotational motion? And this rotational analog of mass is nothing but moment of inertia. So to study the rotational kinetic energy of body, consider the rigid body. All of you know the rigid body. Rigid body means what? The body whose shape size is fixed, or the interatomic distance between two atoms or two molecules is fixed. Irrespective of force, कितना force apply कर रहे हैं वो matter नहीं करेगा, लेकिन उस body का shape change नहीं होता, ऐसे body को rigid body. This rigid body is rotating about the axis of rotation z z dash. This body is rotating about the axis z z dash and having a mass capital M. Total mass क्या है उसका? Capital M. And it is rotating with constant angular speed omega. It is rotating with constant angular speed omega. It means equality motion of it. Yes, good. Uniform circular motion. So this body is rotating with UCM with constant angular speed omega. Each particle, total mass क्या है object का? Capital. उस मास को हम सब डिवाइड करते हैं. लेट्स सी दिस बॉडी इज सब डिवाइडेड इनटू नंबर ऑफ पार्टिकल्स हुज मास इज m1 m2 m3 m8. मतलब हमने कितने पार्टिकल्स के? n पार्टिकल. सो दिस बॉडी इज मेड अप ऑफ लार्ज नंबर ऑफ पार्टिकल्स n एंड मास ऑफ ईच पार्टिकल इज m1 m2 m3 So now, m1, m2, m3, ml is the mass of each particle. Angular speed of each particle is same. So the example देते हैं. Suppose the object is rotated कर रहा है. Omega मतलब आप लोगों ने देखा. Omega is equal to angular displacement upon time. Suppose 2 seconds में particle ऐसे rotated हुआ है. 2 seconds में ऐसे rotated हुआ है. यहाँ का पार्टिकल सपोज वन पार्टिकल इज हियर वन पार्टिकल इज हियर दोनों पार्टिकल का जो एंगल होगा ये रॉड रोटेट करेगा तो देखो ये पार्टिकल और ये पार्टिकल दोनों का एंगल सेम होगा थीटा और दोनों का टाइम भी सेम है तो थीटा अपॉन टी मतलब ईच पार्टिकल का ओमेगा क्या हो गया कॉन्स्टेंट सो एंगल स्पीड ऑफ ईच पार्टिकल इज कॉन्स्टेंट नाउ व्हेन दिस बॉडी इज रोटेटिंग अबाउट द एक्सिस ऑफ रोटेशन Then each particle is going to perform the circular motion. ये जो rod है rotate करेगा. Suppose मैं body की जगह पे आपको rod का example बता रहा हूँ. तो ये जो body rotate करेगी, तो body का each particle कौन सी motion perform करेगा? Circular. Circular motion perform करने के बाद आप लोगों को पता है कि जो linear velocity होती है, वो particle की always इस circular path को कैसी होती है? Tangential. So linear velocity is tangential. Linear velocity of each particle is tangential to its path. ये linear velocity हो. अब इस linear velocity को आप हम लोगों ने last lecture में एक interrelationship भी देखा था. V is equals to r omega. V is linear velocity. Omega is angular velocity. R is radius. आप इस particle का radius देखोगे तो r. इस particle का देखोगे तो r. तो 100% इस पार्टिकल का आर ज्यादा है इसका मतलब इस पार्टिकल की वेलोसिटी ज्यादा होगी सो व्हाट वी गोइंग टू नो हियर लीनियर वेलोसिटी ऑफ ईच पार्टिकल इज डिफरेंट एंगुलर स्पीड इज कांस्टेंट बट लीनियर वेलोसिटी और लीनियर स्पीड नहीं बोला जा सकता लीनियर वेलोसिटी ऑफ ईच पार्टिकल इज कांस्टेंट बिकॉज ईच वेलोसिटी इज डिफरेंट ड्यू टू इट्स पोजीशन में ना देखो तो क्या हुआ m1 m2 m3 mn बी द मास ऑफ ईच पार्टिकल v1
v2 v3 dash vn is the velocity of each of particles, linear velocity. आप लोगों ने अभी देखा कि v is equal to r omega होता है. अभी देखो यहां क्या है, r की वैल्यू m1 m2 m3 are the particles which are at a perpendicular distance of r1 r2 r3 r m1 particle axis of rotation से कितने डिस्टेंस पे है, perpendicular distance r1, m2 particle r2, m3 particle r3 and similarly जो mn particle है वो rn डिस्टेंस पे perpendicular distance. तो v1 is equal to आप लोगों ने फॉर्मूला जो देखा v equal to r omega, तो v1 equal to क्या होगा, r1 omega. यहाँ पे omega 1 आएगा क्या, नहीं, क्योंकि हर पार्टिकल की each particle की angular velocity constant है. v2 equal to क्या आएगा, r2 omega, और v3 is equal to क्या आएगा, r3 omega dash vn is equal to क्या आएगा, rn omega. Now जब हम rotational kinetic energy form करने जा रहे हैं तो rotational kinetic energy is the sum of translational kinetic energy. Rotational kinetic energy of rotating body is the sum of translational kinetic energy, और translational kinetic energy का formula है kinetic energy. Translational kinetic energy का formula क्या है आपके पास, half m v square. अब मैं क्या बोल रहा हूँ, rotational kinetic energy is sum of translational kinetic energy. और ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी क्या होगी फिर, हाफ एम वी स्क्वायर. क्या होगी, हाफ एम वी स्क्वायर. अब बहुत सारे पार्टिकल्स हैं तो सब पार्टिकल्स की हमें काइनेटिक एनर्जी ऐड करनी पड़ेगी. तो देखो यहाँ पे हमने जो देखा अभी यहाँ पे क्या क्या देखा, काइनेटिक एनर्जी ऑफ अ पार्टिकल ऑफ मास m1, जो m1 पार्टिकल है उस पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी, कौन सी काइनेटिक एनर्जी बताओ, ये ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी है. कौन सी, ट्रांसलेशनल, और अल्सो वी कैन सी लीनियर काइनेटिक एनर्जी. सो लीनियर काइनेटिक एनर्जी ऑफ फर्स्ट पार्टिकल इज हाफ m1 v1 स्क्वायर. अब यहां पे मैंने v1 की वैल्यू डाल दी r1 ओमेगा. तो यहां पे v1 की वैल्यू r1 ओमेगा डालने के बाद ये इक्वेशन क्या बनेगा, 1/2 m1 r1 ओमेगा का स्क्वायर, 1/2 m1 r1 का स्क्वायर हो गया r1 स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर, 1/2 m1 r1 स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर. मतलब यहाँ पे हमने v1 इक्वल क्या डाला है, r1 ओमेगा, r1 ओमेगा डालने के बाद ये सिंपलीफिकेशन ऐसे आया 1/2 m1 r1 स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर. उसके बाद देखो सिमिलरली काइनेटिक एनर्जी ऑफ सेकंड पार्टिकल क्या आएगा, 1/2 m2 v2 स्क्वायर. v2 की जगह पे डाला, v2 की जगह पे क्या डालेंगे, r2 ओमेगा. इससे क्या आएगा, 1/2 m2 r2 स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर. अब देखो जैसे कि मैंने बताया कि रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी इज द सम ऑफ ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी, तो ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी देखो यहां पे टोटल काइनेटिक एनर्जी ऑफ रोटेटिंग बॉडी, जब ये हम निकालने जा रहे हैं तो काइनेटिक एनर्जी, टोटल काइनेटिक एनर्जी मतलब यही रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी होगी, व्हिच इज द सम ऑफ ऑल द काइनेटिक एनर्जीज. कौन सी काइनेटिक एनर्जी जो ऊपर हमने कैलकुलेट की है, ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी, जो भी ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी हमने यहाँ पे कैलकुलेट की है उन सब की हम अब आगे जाके ऐड करने वाले हैं. देखो ये सब पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी हमने कैलकुलेट करके यहाँ पे रखी है. नाउ इसको ऐड करने के बाद क्या होगा, देखो काइनेटिक एनर्जी ऑफ फर्स्ट पार्टिकल 1/2 m1 r1 स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर, 1/2 m2 r2 स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर --, 1/2 mn rn स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर. उसके बाद यहाँ पे 1/2 सब जगह पे कॉमन है, उसके बाद ओमेगा स्क्वायर भी आपको कॉमन दिख रहा है, तो मैंने क्या किया सब जगह से 1/2 ओमेगा स्क्वायर 1/2 ओमेगा स्क्वायर कॉमन लेता हूँ, 1/2 और ओमेगा स्क्वायर कॉमन लिया, तो बचा क्या यहाँ पे m1 r1 स्क्वायर m2 r2 स्क्वायर m3 r3 स्क्वायर mn rn स्क्वायर. देखो आप ये जो पार्ट यहाँ पे लिखा है क्या, m1 r1 स्क्वायर प्लस m2 r2 स्क्वायर --, mn rn स्क्वायर. मुझे बचा ये जो टर्म है, इन टर्म्स की यहाँ पे मैंने क्या किए, एडिशन को हम मैथमेटिकली बोलते हैं समेशन. तो ये होगा समेशन. समेशन के बाद देखो 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4 जाके कहाँ तक जा रहा है, एन एन, तो मैं इसको जनरलाइज करने के लिए 1, 2, 3 को आई बोलता हूँ. जब यहाँ पे 1 है तो यहाँ पे 2 है तो यहाँ पे भी आई आएगा, यहाँ पे स्पेयर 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 सब जगह पे कॉन्स्टेंट है तो स्पेयर आएगा, यहाँ के आई
यहां पे i की वैल्यू जो है कहां से स्टार्ट हुई है 1 और कहां एंड हो रही है n. सो ये क्या हो गया समेशन ऑफ ये जो टर्म है यहां पे ये जो टर्म है ये टर्म क्या हो गई समेशन ऑफ yamai ri स्क्वायर समेशन ऑफ yamai ri स्क्वायर i चेंजिंग फ्रॉम 1 टू n i चेंजिंग फ्रॉम 1 टू n. तो मेरा जो इक्वेशन है रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी का ये कौन सी काइनेटिक एनर्जी है रोटेशनल रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला मेरे पास अब ये बन गया कौन सा 1/2 समेशन ऑफ yamai ri स्क्वायर इनटू ओमेगा स्क्वायर. चलो मैं अभी ये रोटेशनल काइनेटिक मैं फिर से ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी की बात कर रहा हूं ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला क्या है ½ mv स्क्वायर. अब आप लोग देखोगे 1/2 नंबर है इसका कोई रोटेशनल एनालॉग नहीं होगा ये 1/2 तो सेम आ रहा है लीनियर वेलोसिटी का रोटेशनल एनालॉग आ रहा है एंगुलर वेलोसिटी लेकिन मास की जगह पे ही टोटल क्वांटिटी आ. अब मैंने लास्ट लेक्चर में बोला था कि मास इज द इनर्शिया इन केस ऑफ लीनियर मोशन लीनियर मोशन में जो भी इनर्शिया है वो किस पे डिपेंड होती है मास मोर द इनर्शिया मोर द मास ये भी हमने डिस्कस किया था. तो इस मास को रिप्लेस करने वाली क्वांटिटी यहां पे कौन सी आ गई समेशन ऑफ yamai ri स्क्वायर आई चेंजिंग फ्रॉम 1 टू n. इसका मतलब मास का रोटेशनल एनालॉग ये हुआ मास का रोटेशनल एनालॉग देखो मास का रोटेशनल एनालॉग ये हुआ इसको मैं यार क्या बोलता हूं यहां पे एक नाम दे देता हूं yamai ri स्क्वायर which is equals to I और ये I जो है हमारा ये है moment of inertia. इसको क्या बोलेंगे आप moment of inertia. इस moment of inertia is the summation of yamai ri square which is equals to I. तो therefore हमारी जो kinetic energy क्या होगी देखो यहाँ पे ये 1/2 है ये भी रखा यहाँ पे रखा हमने I और ये हुआ I omega square. So kinetic energy of rotating body is 1/2 I omega square. From this expression, what we are getting? कि जो भी rotational analog आया है हमारा mass का, वो mass का rotational analog क्या आया हमारा? Summation of yamai ri square. उस yamai ri square को हम बोलेंगे moment of inertia. So, moment of inertia का यहाँ पे बहुत important formula हमारा generate हुआ है, वो है I equals to summation of yamai ri square. And clearly note that this system is applicable, this moment of inertia is applicable only for system consisting of particles. System considered consisting of particles. Here the rigid body is there, but already we divided it into number of particles. And after dividing into particles, we derive this formula. So this formula is applicable in case of system of particles. So our kinetic rotational kinetic energy will be 1/2. I omega square. I is moment of inertia and omega is uniform